सिलाई मशीन यूज करने वालों की जिंदगी का सबसे बड़ा मसला जो होता है वो ये होता है कि आपकी सिलाई मशीन जब चल रही होती है तो ये देखिए इतनी ज्यादा आवाज कर रही होती है। ये आवाज आप सुन सकते हैं, ये इतनी आवाज कर रही होती है। देखिए आवाज के मसले को आपने किस तरह से हल करना है, जब मशीन को चला रहे होते हैं ना, ये दांत जो है मशीन के, ये देखिए नीडल प्लेट से टकरा रहे हैं, ये देख सकते हैं आप, नीडल प्लेट से टकरा रहे हैं और मशीन जो है ना ये देखिए ये आवाज करती है। इस सूरत में आपने क्या करना है, ये स्क्रू को आपने कर देना है लूज, इस वाले को। देखिए जब हम इसको ऊपर करेंगे ना, ये देखिए मैं इसको मूवमेंट कर रहा हूँ, ये तीत इसके मूवमेंट कर रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे टकरा रहा था, जो तीत टकरा रहे थे, इसको हमने इधर इस तरफ कर देना, इतना गैप हो जाए कि जब मशीन को चलाएं तो तीत जो ये देख सकते हैं आप, ये तीत देखें, ये प्लेट से टकराए नहीं। ये इधर लॉक कर देना हमने इसको, ये इसको आपने लूज कर यहाँ पे लॉक करना है कि यहाँ पे ये देखिए निडल प्लेट से टकराए ना। देख सकते हैं आप, गैप नजर आ रहा है आपको, ये गैप इतना ना होना चाहिए निडल प्लेट और दांतों के बीच में। उसके बाद आपने यहाँ इस स्क्रू को कर देना है फुल टाइट, इसको कर देना है आपने फुल टाइट। अब देखिए मशीन की आवाज भी खत्म हो गई और मशीन का जो भारी बंदा है ये भी खत्म हो चुका है।